हेलो गाइस, मैं आपके सामने एक मैगी बनाने जा रहा हूँ जिसका नाम है चीज मैगी। मैं आपको उसकी रेसिपी दिखाते हैं। चलो अब स्टार्ट करते हैं। गाइस, हम मैगी को सिंपल पानी नो मसाले के बॉईल करेंगे। हम पतीले के अंदर हम पानी डाल रहे हैं। गाइस, अब हमारी ऑलमोस्ट हमारी मैगी बॉईल हो गई है। गाइस, हमारी मैगी बॉईल हो गई है। अब हम स्टार्ट करते हैं। गाइस, अब हम फ्राई पैन के अंदर ऑयल डाल रहे हैं। गाइस, अब हम धीमी आंच में इसको गर्म करना ऑयल को। तेज आंच के अंदर इतना में गाजर डालेंगे। गाइस, हम धीरे धीरे हम धीमी आंच पे फ्राई करेंगे। हम प्याज डालेंगे ऐसे। गाइस, हम टमाटर और हरा धनिया को धीरे धीरे डालेंगे ऑयल के अंदर। हमने स्वीट को बॉईल कर लिया है। अब हम ऑयल के अंदर डालेंगे, उसको ही फ्राई करना है। गाइस, हम मैगी डाल रहे हैं ऐसे डाल रहे हैं मैगी मसाला और जो मैगी के अंदर मसाला आता है वो डाल रहे हैं। गाइस, हम चीज लाए थे, अब उसको क्रश करना है। गाइस, हमने प्लेट में मैगी डाल दी है ऐसे। गाइस, हम डाल रहे धनिया ऐसे करके, थोड़ा टेस्ट दिखाने के लिए। गाइस, अब देखो हमारी मैगी बन गई। अब आप भी ट्राई करो एक बार और हमें बताओ कि कितनी अच्छी बनी और कैसी बनी और कमेंट बॉक्स में बताना। एंड लाइक सब्सक्राइब व्यूज हमारे बढ़ाओ।